इस लैपटॉप में हम रैम को एक्सटेंड करेंगे। इसमें DDR4 4 GB रैम लगी हुई है। हम इसमें सिंगल मॉड्यूल की 8 GB रैम डालेंगे, 4 GB निकाल देंगे। सबसे पहले बैटरी में एक लॉक लगा होता है, उसे साइड को प्रेस करोगे तो बैटरी अपने आप लिफ्ट हो जाएगी ऊपर को, और उसे निकाल लीजिए। फिर इसमें टोटल 11 स्क्रूस लगे हुए हैं, आप उसे खोल लीजिए। DVD स्क्रूज़ पे आप ज़्यादा प्रेशर मत डालना, क्योंकि ये स्क्रू नीचे की तरफ स्क्रीन है, तो अगर आप प्रेशर डालोगे तो स्क्रीन डैमेज हो सकती है। यहाँ पे साइड पे एक लॉक लगा है छोटा सा, उसे प्रेस करोगे तो DVD ड्राइव बाहर को निकल आएगी। उसके नीचे 3 स्क्रूज बने हुए हैं, वो आप खोल लीजिए। अब आप पैनल को ओपन कर लीजिए। ऊपर से कीबोर्ड को निकालना है। कीबोर्ड के ऊपर 5 लॉक बने हुए हैं, आप ट्वीज़र की मदद से उसे ऊपर उठा सकते हैं। जस्ट लॉक पे ट्वीज़र डाल के अंदर लॉक करके कीबोर्ड को ऊपर की तरफ उठा देना है। फिर आप हाथ की मदद से उसे खींच सकते हैं। अब लॉक को ऊपर उठा के वायर निकाल लीजिए। वायर के ऊपर लिखा हुआ है आप मतलब ऊपर की साइड की तरफ। अब DVD ड्राइव का लॉक खोल के उसकी केबल निकाल लीजिए। एक्चुअली जो ये DVD ड्राइव का कनेक्टर है ये नीचे बेस पे लगा हुआ है, सो इस लैपटॉप में बेस खुलेगा। ऊपर 5 स्क्रू लगे हुए हैं, उसे आप खोल लीजिए। अब ट्वीज़र की मदद से आप बेस और टच पैड के बीच में गैप होता है, उसमें ट्वीज़र डाल के आप लॉक खोल सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में। जैसे जैसे आप लॉक खोलते जाएंगे साउंड आएगी लॉक की। इस लैपटॉप में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे टाइट किया हुआ है अंदर की तरफ से, सो बेस बाहर को निकलेगा। आप इसे नीचे करके बेस को ऊपर को उठा लीजिए। कोई डरने वाली बात नहीं है, आराम से निकल जाएगा। ये कनेक्टर लगा है DVD ड्राइव का। अब रैम के साइड्स में लॉक लगे हुए, दोनों साइड की तरफ ही लॉक कर प्रेस करना है, रैम बाहर को आ जाएगी ऑटोमेटिकली। अगर हाथ से नहीं होता है तो आप ट्वीज़र की मदद ले सकते हैं। राइट वाला राइट साइड, लेफ़्ट वाला लेफ़्ट साइड, और रैम आपकी बाहर आ जाएगी। उसे धीरे से ऊपर को खींच लीजिए। इसमें 2 स्लॉट्स लगे हुए हैं, हम सिंगल 8 GB रैम डालने लगे हैं, ताकि इन फ्यूचर हम एक और डाल के 16 कर सकते हैं। जैसे कट बना हुआ है सेम वैसे ही करना है। आपने रैम अंदर डालनी है और नीचे को प्रेस करना है, ऑटोमेटिक लॉक लग जाएंगे साइड्स के। अब आप बेस पे जो DVD ड्राइव की केबल बनी है उसे सेंटर की में एक गैप दिया हुआ है, उस साइड से अंदर की तरफ करना है,
तो वो ऊपर की तरफ हो जाएगी केबल। फिर आपने बेस को टाइट करना है। बेस को आप चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा प्रेशर डाल के प्रेस करना है, जिसके कारण उसके लॉक्स लग जाएंगे। फिर आप उसके स्क्रू टाइट कर सकते हैं। फ़िलहाल तो सबसे पहले हिंज वाले स्क्रू टाइट किया करो, वो सबसे बेस्ट रहता है। ऊपर से लॉक प्रेस कर लो। कोई एक आधा भी लॉक खुला रह जाता है उसे आप बाद में प्रेस कर सके लॉक लगा सकते हैं। अब जो ये केबल हमने अंदर से डाली थी, ये डीवीडी ड्राइव की केबल, इसे लगा के लॉक लगा लीजिए और ये ऊपर के 5 स्क्रूज टाइट कर लीजिए। अब इस पर कीबोर्ड लगाएंगे। कीबोर्ड की जो केबल है उस पर दिया हुआ है आप, वो ऊपर की तरफ रहेगी। कीबोर्ड की केबल अंदर को लगा के फिर ऊपर से लॉक प्रेस कर देना है। अब नीचे वाले पार्ट को पहले अंदर करना है कीबोर्ड के, फिर ऊपर से उसे प्रेस करना है साइड से और ऊपर से। ऊपर जो 5 लॉक हुए वहाँ पे प्रेस करना है, वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएंगे। अब आप बाकी के स्क्रू लगा सकते हैं। अब डीवीडी ड्राइव को आराम से लगा लीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। जस्ट इसे अंदर को करना है और प्रेस करना है, बस ये अपने आप अंदर हो जाएगा। और इसका एक स्क्रू होता है, उसे आप टाइट कर लीजिए। अगर आप पहली बार खोल रहे तो सभी स्क्रूज अलग अलग ही रखें तो अच्छा है। इससे आपको स्क्रूज बाद में लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि कई स्क्रूज की जो साइज़ होता है वो अलग होता है, कई छोटे होते हैं और कई बड़े होते हैं। तकरीबन बड़े स्क्रू सभी बेस पे ही लगते हैं। अब आप बैटरी को लगा सकते हैं। इसके नीचे की तरफ लॉक लगे हुए, पहले नीचे वाले पार्ट को लगाना है, ऊपर से सिर्फ प्रेस करना है, वो ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा। शुक्रिया। वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए